क्या हाल चाल है दोस्तों। आज हम प्रिंटर रिपेयर करेंगे LVP का 2900। ठीक है, इसमें क्या प्रॉब्लम है मैं आपको दिखा देता हूँ। जब इसको ऑन करते हैं ना तो इसके अंदर से गेयर आवाज़ करते हैं। ठीक है, तो इसका गियर खोल के देखना पड़ेगा कौन सा गियर इसका ख़राब है, इसको चेक करेंगे। मैं इतने टाइम से इसलिए कोई वीडियो नहीं डाल पाया क्योंकि मेरा मोबाइल ख़राब हो चुका है, तो मेरे पास वीडियो बनाने के लिए भी कोई मोबाइल नहीं है। ठीक है, ये भी मैं किसी से मांग कर फिर वीडियो बना रहा हूँ, तो प्लीज़ दोस्तों सपोर्ट करो। अभी इसको ओपन करके देखेंगे इसमें क्या दिक्कत है। ठीक है, इसको ओपन करना दोस्तों बहुत ही आसान है, आप नेट पे भी देख सकते हो कैसे ओपन करना है। ठीक है, मैं आपको शॉर्ट में बता भी देता हूँ इसको कैसे ओपन करना है। इसका पहले तो आप ऊपर का ये कवर ओपन करके इसकी कार्ट्रिज बाहर निकाल लेना। ठीक है, कार्ट्रिज बाहर निकालने के बाद इसको ये यहाँ से इसका लॉक लगा होगा, इसको लॉक को निकाल के आपका ये अलग हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे स्क्रू लगा हुआ है, यहाँ पे स्क्रू लगा हुआ है, प्लस इसके यहाँ पे स्क्रू लगा हुआ है, एक यहाँ पे लगा हुआ है। ठीक है दोस्तों, मैंने आपको बता दें कि कहाँ कहाँ पे इसके स्क्रू लगे हुए हैं। तो जब आप इसको यहाँ से इस वाले लॉक को निकाल दोगे तो आपको ये ब्लैक कलर का लॉक लगा है, एक इधर एक दूसरी साइड लगा है। दोनों लॉक को निकाल के ये आपका ऊपर का जो कवर है ये बाहर आ जाएगा, तो इसको आपको निकाल के साइड में रख देना। आगे का हम इसको अब ओपन करेंगे। वीडियो को जल्दी ख़त्म करने की कोशिश करेंगे दोस्तों, इसलिए बीच बीच में वीडियो पॉज कर रहा हूँ और इसको प्रिंटर को ओपन कर रहे हैं ताकि इसकी प्रॉब्लम जल्दी से जल्दी सॉल्व कर दें। हमारा प्रिंटर लगभग दोस्तों ओपन हो चुका है। ठीक है, पीछे का कवर हमने निकाल दिया, एक साइड का हमने नहीं खोला, इसकी हमें ज़रूरत नहीं है, इसको हमने ऐसे ही लगा रहने दिया। ऊपर का निकाल दिया, साइड से ओपन कर लिया। दो स्क्रू दोस्तों यहाँ पे नीचे लगे हुए हैं इसके, एक स्क्रू दोस्तों यहाँ पे लगा हुआ है इसके नीचे, ये यहाँ पे लगा हुआ है, एक इसके अंदर भी लगा हुआ है। सारे स्क्रू खोलने के बाद दोस्तों आपको इसको बड़े ध्यान से निकालना है। अगर तो आप फर्स्ट टाइम खोल रहे हो तो बड़े ध्यान से खोलना। अगर आपने इसको पहले भी खोला तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि इसके अंदर एक जो स्प्रिंग से लगे होते हैं वो मिस नहीं होने चाहिए, नहीं तो इसको दोबारा से फिट करने में आपको दिक्कत आएगी। ठीक है दोस्तों, ओपन हो गया दोस्तों हमारा ये। ठीक है, लगभग हमारा सारे के सारे गियर ठीक हैं। ठीक है, सिर्फ एक गियर को छोड़ के ये वाला जो इसका मेन गियर है जो मोटर के ऊपर लगा होता है, ये वाला, ये हमें चेंज करना पड़ेगा। ठीक है, तो इसको साला चेंज करने में भी टाइम लगेगा। चलिए देखते हैं अभी इसकी मोटर को। अब इसको पूरे ही ओपन करना पड़ेगा दोस्तों। मुझे लगा था इसका कोई ना कोई या तो यहाँ से ये वाला ख़राब होगा या ये ख़राब होगा जो साउंड कर रहा है इतना, लेकिन इसका ये मेन वाला ख़राब है, तो इसका ये आगे का भी खोलना पड़ेगा, ये ऊपर का खुलेगा। फिर इसके अंदर से मोटर को निकालेंगे, मोटर निकाल के फिर इसको चेंज करेंगे। देखते हैं अभी हम इसको आज कंप्लीट कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, नहीं तो फिर वीडियो कंटिन्यू करेंगे अगले दिन। आज वीडियो यहीं पे पॉज करेंगे।
आगे का कवर हमने इसका निकाल दिया है। ठीक है, अगर आप इसको दोस्तों मार्केट में ठीक करवाने जाओगे ना तो कम से कम आपसे 600-700 रुपये के आसपास ले लेगा। ज़्यादा ले सकता, मैं आइडिया बता रहा हूँ, लेकिन अगर आप इसको खुद से ठीक कर लोगे ना तो ये मैक्सिमम आपको मार्केट से 50 रुपये की मिल जाएगी ये वाली गियर, सिर्फ 50 रुपये की, और आपका प्रिंटर ना 50 रुपये में बिल्कुल बढ़िया बन जाएगा। तो इतना मतलब कोई मुश्किल नहीं है, बहुत इजी है, आप आराम से कर सकते हो। अब हम इसको ऊपर वाले को निकालेंगे, फिर ये मोटर बाहर आएगी। ठीक है, ये वाला ओपन करने के बाद ये मोटर बाहर निकाल के फिर हम इसका ये जो गियर है इसको घिस के निकालना पड़ेगा, ये ऐसे नहीं निकलेगा। इसको आर्मर पेपर, इसको रेगमार भी बोल देते हैं, तो उससे आप घिस के इसको निकाल सकते हो। तो या फिर आप इसको ग्राइंडर से घिस के भी निकाल सकते हो। ठीक है, ये ऐसे आराम से बाहर नहीं निकलेगा। तो चलिए इसको अब ओपन करते हैं और इसको निकालते हैं। दोस्तों इसको ओपन ध्यान से करना और इसके स्क्रू वगैरह सारे ध्यान से निकालना, कोई भी स्क्रू इसके अंदर गिरना नहीं चाहिए, नहीं तो बाद में आपको वो दिक्कत करेगा, कहीं ना कहीं इसके अंदर फंसेगा, फिर वो आपको दिक्कत करेगा। जैसे ये देख लो, इसका अभी ये उल्टा हुआ पड़ा है, इसकी रबड़ की जो साइड थी वो भी अंदर को गई है, इसको भी खोल के सही करना पड़ेगा। पता नहीं कैसे यूज़ करते हैं प्रिंटर, चलिए देखते हैं, करते हैं इसको धीरे धीरे। स्क्रू सारे ओपन हो गए दोस्तों। ठीक है, अब इसको निकालना है ऊपर के सेक्शन को। इसको निकालने के लिए इसके ना यहाँ पे नीचे लॉक दिए हुए हैं इसके। एक सेकंड में आपको स्क्रू ड्राइवर की मदद से बताता हूँ। ये यहाँ पे लॉक दिया हुआ है, इसको ऊपर को धकेलेंगे, ये बाहर निकल जाएगा। सेम ही दूसरी साइड दिया हुआ है। ठीक है, पेचकस से इसको पुल करेंगे ऊपर को, तो ये ऊपर का जो कवर है इसका रिमूव हो जाएगा। तो अभी हम इसको आराम से ध्यान से खोल लेते हैं, फिर मोटर को बाहर निकालेंगे। ये हमारा निकल गया। ठीक है, इसको देखिए आराम से निकल गया दोस्तों, कोई इसके साथ ज़्यादा जोर ज़बरदस्ती या धक्का मुक्की करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, ये बड़े आराम से निकल गया है। इसका भी आपको ध्यान रखना, जब आप इसको बंद करोगे तो इसको ऐसे ही रखना, कई बार ये ऐसे हो जाता है। ठीक है, और इसमें दोस्तों ये लेज़र लगी हुई है, एक बात का आप ध्यान रखें, इसमें आपने ब्लोअर वगैरह नहीं मारना। अगर आपने इसमें ब्लोअर मारा तो लेज़र के अंदर, अगर आप इसमें ब्लोअर मारोगे तो इस लेज़र के अंदर मिट्टी चली जाएगी और बाद में आपको लाइट प्रिंटिंग की दिक्कत आएगी, फिर आप बोलोगे भाई मिट्टी चली गई। तो इसमें आपको ब्लोअर नहीं मारना है दोस्तों, ब्लोअर मारोगे तो इसको निकाल लेना लेज़र को पहले, नहीं तो आपकी लेज़र ख़राब हो जाएगी। ठीक है, चलो इसको छोड़ देते हैं, हमारी मोटर का काम देखते हैं। स्क्रू लगे हैं इसका, ये लगा एक तो। ठीक है, दूसरा इधर से देखेंगे तो ये नीचे लगा हुआ, ये रहा, इधर साइड में इसके पीछे लगा हुआ है। तो इसको ओपन करते हैं, बाहर निकालते हैं जल्दी से इसको। दोस्तों आपको इसके ऊपर का सेक्शन का जो ये लगा था, लेज़र के ऊपर जो बोर्ड लगा था, इसको आपको खोलना ही पड़ेगा, क्योंकि ऊपर का स्क्रू तो हमारा इजी ओपन हो गया, जो नीचे का स्क्रू है वहाँ पे हमारा जो स्क्रू ड्राइवर है वो लग नहीं रहा। तो लेज़र को हमें निकाल के साइड में करना पड़ रहा है, इसकी वजह से लेज़र को हम साइड में करेंगे, फिर ये मोटर हमारी बाहर आएगी। ठीक है, आप सपोर्ट नहीं करते हो दोस्तों, पता नहीं क्या दिक्कत है। मेरा तो मोबाइल भी ख़राब है, मैं फिर भी किसी से मोबाइल लेकर यूज़ कर रहा हूँ और वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। ठीक है, आप थोड़ा सपोर्ट करो यार। उसके बाद मैं लाइव भी आऊँगा, लाइव आकर भी हम कोशिश करेंगे, जो डेली रूटीन में मैं प्रॉब्लम सॉल्व करता हूँ, जिस तरह की प्रॉब्लम मेरे को आती है मैं आपको सब लाइव में बताऊँगा। ठीक है, कुछ अपने लाइफस्टाइल के बारे में बताऊँगा, क्या लाइफ है, कैसी ज़िंदगी चल रही है, क्या कट रही है। तो प्लीज़ सपोर्ट करो यार, चैनल को ज़रूर ज्वाइन करो अगर आप न्यू हो तो, और अगर कुछ सीखना चाहते हो तो। फ़िलहाल जल्दी से इसे रिमूव कर लेते हैं। सो फाइनली दोस्तों ये ओपन हो गया है। ठीक है, जब आप इसको फर्स्ट टाइम ओपन करोगे ना तो
इसके जो स्क्रू हैं वो बहुत ज़्यादा टाइट लगे हुए हैं। तो कोशिश आप ये करना कि आप बढ़िया पेचकस यूज़ करना, जो स्क्रू ड्राइवर होता है आप वो बढ़िया वाला यूज़ करना, ताकि जो आपके स्क्रू हैं वो स्लिप ना हो और पेचकस भी आपका जो है वो ख़राब ना हो आगे से। कई बार क्या होता है, पेचकस का जो ये फ्रंट होता है ना, ये आगे से ख़राब हो जाता है अगर बढ़िया यूज़ नहीं करेंगे, अगर घटिया लोकल वाला यूज़ करेंगे तो ये ओपन हो गया दोस्तों। अब इसको हम जो गियर है, इसको गियर को हम चेंज करेंगे। ठीक है, चेंज करने के बाद इसको दोबारा से फिट करेंगे। अभी कुछ भाई लोग सोच रहे होंगे यार इतना मतलब धीरे बोल रहा है भाई तू इतना। भाई मैं काफ़ी दिनों से थोड़ा सा परेशान चल रहा हूँ, कुछ लाइफ में थोड़ी सी प्रॉब्लम चल रही है, उसको उनकी वजह से परेशान चल रहा हूँ। इस वजह से मन नहीं था वीडियो बनाने का, लेकिन फिर भी सोचा चलो वीडियो बना लेते हैं, कुछ टाइम पास हो जाएगा वीडियो बनाने की वजह से। लेकिन फिर भी काम में ध्यान नहीं लग रहा, इतना ज़्यादा परेशान चल रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, इसको हमने ओपन तो कर लिया, लेकिन ये आज हमारा चेंज नहीं होगा, इसको हम कल चेंज करेंगे। आज मन नहीं है वीडियो का बस। ठीक है, अब जितना हो गया बस, इसको ओपन कर लिया। अब इसको चेंज करेंगे और इसमें ये नया गियर लगाएंगे। ठीक है, मार्केट से आप इसको चेंज करवाने जाओगे तो आपको बहुत खर्चा आएगा, ये नहीं पता वो आपको गियर की बजाय नई मोटर चिपका दे, बोलेगा भी आपकी मोटर नहीं, ये चेंज नहीं होगा, ये मोटर चेंज होगी पूरी। तो इसलिए दोस्तों आपको, अगर आप खुद से कर सकते हो तो बहुत बढ़िया, आपके पैसे बचेंगे। ठीक है, और कुछ सीखने को ही मिलेगा आपको। ठीक है दोस्तों, थैंक यू। अब दोबारा वीडियो बनाएंगे। फ़िलहाल इस वीडियो को मैं इतना ही अपलोड कर रहा हूँ।